नेचर ऑफ एजुकेशनल साइकोलॉजी। जैसे कि हम सब जानते हैं, हम ऑलवेज नेचर के हिसाब से चलते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इफ वी हैव टूथ प्रॉब्लम को ट्रीट करने के लिए हमें डेंटिस्ट की जरूरत पड़ती है। वी कैन नॉट कंसल्ट द कार्डियोलॉजिस्ट, वी कैन नॉट कंसल्ट द ऑप्थेमोलॉजिस्ट। अगर हमें आंखों में तकलीफ होगा, so at that time nature of the problem depicts that we have to consult the ophthalmologist rather than the ENT or any other specialist. Same is the case with here. What is the nature of educational psychology? Dear students, the nature of educational psychology is purely scientific because it studies the problems of learner with relation to the education. With the help of educational psychology, we can study the problems which are faced by the learner. Dear students, for example, problems like examination stress. Examination stress is one of the problem which is faced by the learner. कि learner फियर का शिकार हो जाता है, स्ट्रेस का शिकार हो जाता है ड्यू टू द एग्जामिनेशन, कि मेरा एग्जामिनेशन पास हो जाएगा कि नहीं, मैं एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स हासिल कर सकता हूं कि नहीं, मेरी एकेडमिक परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी कि नहीं, या फेलियर का थ्रेट रहता है। अपार्ट फ्रॉम इट, अदर प्रॉब्लम्स आर फेस्ड बाय द लर्नर, डियर स्टूडेंट्स, लाइक एकेडमिक एंजाइटी, concentration, poverty, school bullying, drug abuse, relationship difficulties, low motivation, and by and large subject difficulty. These are numerous problems which are faced by the learner, and it is the discourse of educational psychology to study all these problems. चाहे वो problem academic anxiety की है, किस तरीके से एक इंडिविजुअल में एंजाइटी डेवलप हो जाती है ड्यू टू द एकेडमिक्स। लाइक कोई लर्नर ऐसा भी होता है कि जिसे मैथमेटिक्स समझ में नहीं आता है, या सेकेंडरी लेवल पे अक्सर बेशतर लर्नर्स शिकायत करते हैं कि हमें मैथमेटिक्स समझ में नहीं आता है, हमें मैथमेटिक्स की वजह से स्ट्रेस, डिप्रेशन और अदर साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है, या किसी और सब्जेक्ट में। एंड दीज ऑल डिस्कोर्सेस डेवलप्स द एंजाइटी अमंग द स्टूडेंट्स। कंसंट्रेशन, बच्चों में कंसंट्रेशन की प्रॉब्लम भी पाई जाती है। जब बच्चे क्लासरूम में लेक्चर अटेंड करते हैं, उस वक्त देयर आर द नंबर ऑफ केसेस दैट लर्नर हैज चांस दैट टू लूज द कंसंट्रेशन, या घर में वो पढ़ाई करते हैं और पढ़ाई के दरमियान कंसंट्रेशन लॉस होना। पुअरिटी की वजह से एक लर्नर के एकेडमिक्स पे किस तरीके से असर पड़ता है। एज पर द रिसर्च रिपोर्ट्स आर कंसर्न, there are the number of learners जिनका IQ 140 से भी above है, but due to the finance problem, due to the poverty, due to the economical crunch, क्योंकि poverty की वजह से वो स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं, इनसिक्योरिटी उनमें डेवलप हो जाती है। School bullying simply means within the juncture of classroom, within the vicinity of the क्लासरूम, जो स्टूडेंट्स में हैबिट फॉर्मेशन, गलत हैबिट फॉर्मेशन डेवलप हो जाती है, यानी कि वो एक दूसरे को इंसल्ट करते हैं, या कॉलिंग नेम्स करते हैं, या इमोशनल अब्यूज करते हैं, एंड दिस इज नोन एज बुलिंग। और एजुकेशनल साइकोलॉजी स्टडीज कि हाउ बुलिंग अफेक्ट्स द ओवरऑल पर्सोना ऑफ द लर्नर, किस तरीके से बुलिंग की वजह से एक लर्नर जो है वो स्टैग्नेशन का शिकार हो जाता है, फेलियर का शिकार हो जाता है, ड्रॉप आउट का शिकार हो जाता है, किस तरीके से उसके साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट पे असर पड़ता है, उसकी जो पर्सनैलिटी है वो असरअंदाज हो जाती है, वो स्कूल छोड़ने पे मजबूर हो जाता है, और अदर टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम्स व्हिच आर अराइजिंग ड्यू टू द स्कूल बुलिंग। ड्रग abuse. As dear students, we know that drug abuse is the global problem and a big chunk of the population in our society, I mean to say you at global level, world level पे ड्रग एडिक्शन की प्रॉब्लम है। और आजकल के दौर में
द चिल्ड्रन हुज एज बार इज 14 to 25 years, और उनमें से बिग चंक ऑफ पॉपुलेशन जो है दे आर द विक्टिम्स ऑफ ड्रग एडिक्शन, दे आर ड्रग पेडलर्स, यानी कि ड्रग्स वो इंजेक्शन की सूरत में भी लेते हैं, शराब की सूरत में भी लेते हैं, अफीम और चरस और गांजा की सूरत में भी लेते हैं. एंड अपार्ट फ्रॉम द ड्रग एडिक्शन और ड्रग एब्यूज, तो स्टडी रिलेशनशिप डिफिकल्टीज, लो मोटिवेशन एंड सब्जेक्ट डिफिकल्टीज, कि किस तरीके से एक लर्नर को प्रॉब्लम हो जाती है कि हाउ टू बिल्ड द रिलेशनशिप्स विद अदर्स. यानी कि कुछ ऐसे भी बच्चे स्कूल में पाए जाते हैं या एजुकेशन सिस्टम में पाए जाते हैं कि जो आइसोलेशन में रहते हैं, जिनको बहुत दिक्कत होती है टू डेवलप द पॉसिबल रिलेशनशिप्स विद द अदर्स. अदर्स मीन्स स्कूल मेट्स, अदर्स मीन्स बैचमेट्स. लो मोटिवेशन, एज वी नो दैट कि वी कैन ड्रैग द हॉर्स ऑन टू द शोर बट कैन नॉट मोटिवेट टू ड्रिंक. यानी कि motivation is being considered the core of the learning. It is considered the backbone of the learning. Without motivation, academic excellence is not possible. Subject difficulty, जिस तरीके से ऑलरेडी हमने डिस्कस किया है, लर्नर जो है वो सब्जेक्ट डिफिकल्टी का शिकार हो जाता है. उसे कोई सब्जेक्ट भारी पड़ता है, वो उसे समझ में नहीं आता है, चाहे वो मैथमेटिक्स का सब्जेक्ट है, लैंग्वेज का सब्जेक्ट है, सोशल स्टडीज़ का पेपर है कोई पर्टिकुलर, या जनरल साइंसेस का कोई पर्टिकुलर पेपर है. तो ये प्रॉब्लम्स भी फेस एक लर्नर को करनी पड़ती है विद कंटेक्स्ट विद द एजुकेशन.